नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी आज की भक्ति भरी कहानी में। अघोई अष्टमी की पवित्र कथा। कहा जाता है जो भी माता बहुत समय पहले की बात है। एक गांव में एक महिला रहती थी। उसका नाम सुमित्रा था। वो बहुत ही धर्मपरायण, दयालु और सीधी साधी थी। उसका एक प्यारा बेटा था जो उसकी आंखों का तारा था। वो रोज भगवान शिव और माँ। जब सुमित्रा को ये बात पता चली तो वो रो रो कर बेहाल हो गई। उसने भगवान से कहा, हे भोलेनाथ, मैंने तो कभी किसी का बुरा नहीं किया, फिर मुझसे इतनी बड़ी विपत्ति क्यों हुई। उसका दुख देखकर एक वृद्धा महिला आई। वो वास्तव में माता पार्वती का स्वरूप थी। वृद्धा ने कहा, बेटी, तूने पिछले जन्म में एक पाप किया था। तूने अपने खेत में काम करते समय एक गाय के बछड़े को बिना ध्यान दिए मार दिया था। वही कर्म आज तुझे दुख दे रहा है। सुमित्रा ने रोते हुए कहा, माँ, अब मैं क्या करूं? वृद्धा बोली, बेटी, यदि तू सच्चे मन से भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करेगी और अघोई अष्टमी का व्रत रखेगी तो तेरा दुख दूर हो जाएगा और तुझे अगले जन्म में पुत्र सुख की प्राप्ति होगी। सुमित्रा ने अगली अष्टमी को उपवास रखा। सुबह स्नान करके भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की। उसने कथा सुनी, दिया जलाया और सच्चे मन से प्रार्थना की, हे भोलेनाथ, हे माता पार्वती, मेरी गलती क्षमा करें, मुझे अपने आशीर्वाद से धन्य करें। कुछ ही दिनों में सुमित्रा का जीवन फिर से बदल गया। उसे फिर एक सुंदर पुत्र प्राप्त हुआ जो लंबी आयु वाला और तेजस्वी था। उसके घर में सुख शांति छा गई। तभी से अघोई अष्टमी का व्रत माता पार्वती और भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए रखा जाता है। जो भी स्त्री इस दिन सच्चे मन से व्रत रखती है, उसे संतान सुख और परिवार की रक्षा का आशीर्वाद मिलता है। व्रत का महत्व। अघोई अष्टमी का व्रत माताएं अपने पुत्रों की लंबी आयु के लिए रखती हैं। इस दिन महिलाएं निर्जला उपवास रखती हैं। रात्रि में भगवान शिव, माता पार्वती और अघोई माता की पूजा की जाती है। अगले दिन सूर्योदय के बाद व्रत खोला जाता है। शिक्षा। सच्ची भक्ति, पश्चाताप और प्रेम से किया गया व्रत हर पाप को धो देता है। जो भगवान में आस्था रखता है उसे कभी अकेला नहीं छोड़ते। श्री शिव और माता पार्वती। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही और भक्तिपूर्ण कहानियाँ आपको समय पर मिलती रहें। जय भोलेनाथ, जय माता पार्वती। दल।